और दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ पोको X3 Pro मोबाइल में या फिर पोको के किसी भी मोबाइल में आप यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो मोबाइल में कई तरीके के साउंड होते हैं, जैसे टच का साउंड, स्क्रीनशॉट का साउंड या फिर डायल पैड का साउंड। तो यहाँ पे अलग अलग साउंड देखने को मिल जाते हैं और वाइब्रेशंस देखने को मिल जाती है। सबसे बड़ी बात कि आपका फ़ोन साइलेंट होता है तब भी आप कहते हैं कि यार वाइब्रेशन हो रही है। तो यहाँ से बटन से तो आप साइलेंट कर देते हैं, लेकिन आपका प्रॉपर तरीके से सारा चीज़ें साइलेंट नहीं होती, मतलब जो चीज़ करनी चाहिए वो चीज़ नहीं होती है। बाकी सबकी जो आवाज़ें हैं वो साइलेंट हो जाती है ना ये बटन दबाने से। तो यहाँ पे मैं प्रॉपर सेटिंग बताऊँगी आपको कि कौन कौन सी चीज़ें कैसे साइलेंट करनी चाहिए या फिर आवाज़ करनी चाहिए, वाइब्रेशन वगैरह। तो सेटिंग पे जाएंगे आप और इसके बाद यहाँ पे आप चले जाएंगे साउंड एंड वाइब्रेशन पे और इसके बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको वाइब्रेट का सेक्शन मिल जाएगा सबसे ऊपर। तो वाइब्रेशन यहाँ पे कॉल के लिए मैंने इनेबल कर रखी है, तो अगर कॉल के लिए आप वाइब्रेशन नहीं चाहते हैं तो आप ऑफ़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मान लीजिए आपका फ़ोन साइलेंट है, साइलेंट होने के बावजूद भी वहाँ पे वाइब्रेशन करता है, तो यहाँ पे आप इसको ऑफ़ कर सकते हैं। आप चाहें तो ऑन कर सकते हैं। और यहाँ पे जैसे कि आपको टच करने पे वाइब्रेशन होता है तो यहाँ पे इसको ऑफ़ कर लेंगे। और बाय चांस अगर आपका ये वाला लगा है, मीडियम लगा है या फिर लाइट लगा है या फिर स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशन लगा है तो यहाँ पे इसको ऑफ़ कर सकते हैं। और एडिशनल सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको साउंड्स देखने को मिल जाएंगे हर प्रकार के, जैसे कि नंबर डायल करते हैं तब साउंड आता है, बंद करना चाहते हैं तो यहाँ से बंद कर लेंगे। टैप साउंड, ये जो टच करते हैं ना कहीं पे भी तो टक टक की आवाज़ आपको थोड़ी थोड़ी सुनाई देती है, तो वो वाला साउंड यहाँ से ऑफ़ कर सकते हैं। स्क्रीन लॉक का साउंड, स्क्रीन आपकी लॉक होती है तो क्लिक की आवाज़ आती है ना इस टाइप की, तो यहाँ से आप इसको बंद कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेते हैं तब साउंड देखने को मिलता है तो यहाँ से आप इसको बंद कर लीजिएगा। और कोई चीज़ डिलीट करते हैं उसका साउंड अगर आप बंद करना चाहते हैं तो इसको यहाँ से आप बंद कर सकते हैं। और अगर आप ऑन करना चाहते हैं तो इसे ऑन भी कर सकते हैं, ठीक है, ये आपकी मर्ज़ी है। तो मैंने तो यहाँ पे ऑफ़ कर दिया है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट मतलब साउंड और वाइब्रेशन की सेटिंग कर सकते हैं। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।